हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तमाम जितने भी हमारे YouTube के व्यूवर्स हैं, जितने भी हमारे टॉस के स्टूडेंट्स हैं, रेगुलर के स्टूडेंट्स, रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार हमारा चैनल देख रहे हैं। तो आज की वीडियो में टॉस SSC का 213 सब्जेक्ट कोड साइंस एंड टेक्नोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बताऊंगा। इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपको याद से लर्न कर लेना है एग्जाम से पहले। अप्रैल मई का शेड्यूल आ गया है बोर्ड एग्जाम का, SSC और इंटरमीडिएट टॉस का। तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं आपको बोल रहा हूँ वो अच्छी तरीके से आपको लर्न कर लेना है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जरूर याद कर लेके रेडी रहिए, और जो मॉडल पेपर्स बताया हूँ वो मॉडल पेपर के आंसर्स जो है उसमें से भी जरूर पढ़ लीजिए, ठीक है। मॉडल पेपर के वीडियो बना दिया हूँ, टोटल 4 या 5 मॉडल पेपर्स की वीडियो बना दिया हूँ साइंस एंड टेक्नोलॉजी की। आज की वीडियो में आपको 20 क्वेश्चंस बताऊंगा साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, जो कि VSAQ, SAQ और LAQ मिक्स है इसमें। ये जरूर लर्न कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और बोर्ड एग्जाम में आने के पूरे चांसेस है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस 213 सब्जेक्ट कोड के SSC 10th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए नोट डाउन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 1, ड्रॉ द लेविस डॉट स्ट्रक्चर ऑफ सोडियम एंड Cl, NaNCl। ड्रॉ द लेविस डॉट स्ट्रक्चर ऑफ NaNCl। नेक्स्ट 1, ड्रॉ ए नीट लेबल डायग्राम ऑफ ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ डाइकोट स्टेम, TS ऑफ डाइकोट स्टेम, ठीक है। ड्रॉ ए नीट लेबल डायग्राम ऑफ TS ऑफ डाइकोट स्टेम। थर्ड 1, ड्रॉ ए नीट लेबल डायग्राम ऑफ प्लांट एंड एनिमल सेल, ठीक है। ड्रॉ ए नीट लेबल डायग्राम ऑफ प्लांट प्रोकैरियोटिक सेल एंड एनिमल सेल यूकैरियोटिक सेल। नेक्स्ट 1, ड्रॉ द रे डायग्राम ऑफ ए लाइट व्हेन इट ट्रैवल्स फ्रॉम रेयर मीडियम टू डेंसर मीडियम, मेंशन angle of incidence I and angle of incidence R. Draw the ray diagram of light ray when it travels from rarer medium to denser medium. Mention angle of incidence I and angle of incidence R. ठीक है, next one, explain endemic species with examples. ठीक है, explain endemic species with example. Next one, why did Mendel select the pea plant for the experiments? Next one, why did Mendelian select the pea plant for the experiments? Seventh one, draw the diagram of striated and non-striated muscles in our body, write the difference between them. Okay, draw the diagram of striated and non-striated muscles in our body, write the differences between them. Next one, question number 8, write about the features of Darwin's theory of evaluation. Write about the features of Darwin's theory of evaluation. Next one, draw a neat label diagram of human excretory system. Okay, draw a neat label diagram of human excretory system. Next one, question number 10, explain the working process of electric bell or electric motor with a neat label diagram. Okay, explain the working process of electric bell or electric motor with a neat label diagram. Next one, what are the uses of baking soda? Okay, what are the uses of baking soda? Next one, how can we prevent corrosion? How can we prevent corrosion? Question number 12. Next to question number 13, note down kar lijiye. Write the differences between vector and scalar quantities. Write the differences between vector and scalar quantities. Next one, write the differences between renewable and non-renewable sources of energy. Write the differences between renewable and non-renewable sources of energy. Next one, write the difference between arteries and vein. Write the difference between arteries and vein. Next one, draw the diagram of convex and concave mirror. Draw the diagrams of concave and convex mirror. Next one, write the main postulates of Dalton's atomic model theory. Write the main postulates of Dalton's atomic model theory. Next one, how do you prove that O2, oxygen, is evolved during photosynthesis? How do you prove that oxygen is evolved during photosynthesis? Next one, what are dominant traits? Give examples. What are dominant traits? Give example. Next one, what are 4 RS? Recycle, okay, reuse, management, waste management. Explain their role in waste management. What are the 4 R's in waste management? Explain the role in waste management. ठीक है, ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी के जो है 20 क्वेश्चंस आपको इंपॉर्टेंट बता दिया हूं। इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को अपने दोस्तों को भी ग्रुप में भी जरूर शेयर करिए। नेक्स्ट वीडियो में जो है एक न्यू सब्जेक्ट के साथ जो है आप लोगों को इंपॉर्टेंट बताने की कोशिश करूंगा। साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप जरूर लर्न कर लीजिए, उसके बाद सोशल स्टडीज के इंपॉर्टेंट दूंगा, फिर उसके बाद जो भी
इंडियन हेरिटेज एंड कल्चर है, उर्दू है, हिंदी है, उसके भी इंपॉर्टेंट मैं सोशल स्टडीज है इसके भी इंपॉर्टेंट की जो है सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। वीडियो को जरूर जो है शेयर करिए, लाइक जरूर करिए, चैनल पर पहली बार विजिट किए तो सब्सक्राइब जरूर करें, प्लेलिस्ट भी जरूर देख लीजिए, प्लेलिस्ट में भी जो है आप लोगों के लिए वीडियोस अवेलेबल है। और काफी स्टूडेंट्स जो है कंफ्यूज हो जा रहे हैं प्रीवियस ईयर के मॉडल पेपर्स में, प्रीवियस ईयर के रीडर्स स्टडी मटेरियल में और न्यू सिलेबस के रीडर्स और मॉडल पेपर में। तो आप लोगों को सब जनों को जो है मैं जो मॉडल पेपर्स के क्वेश्चंस बता दिया हूं वो जरूर देख लीजिए, या नहीं तो रीडर से जो है टॉपिक देख लीजिए, जैसे कि लैंग्वेजेस के पीडीएफ अवेलेबल है वेबसाइट पे, तो उसके हिसाब से आप इंडेक्स देख के पहचान लीजिए। अगर आपको मुश्किल हो रही है तो लेटेस्ट एडिशन देखिए बुक में, जो भी बुक आपके पास है उसका फर्स्ट फ्रंट पेज में, फर्स्ट सेकेंड पेज में जो है लेटेस्ट एडिशन मेंशन किया जाता है कि वहां पे 2022 है तो न्यू सिलेबस है, 2022 से पहले है तो वो पूरे जो है आपके पास जितने भी मॉडल पेपर्स है या स्टडी मटेरियल है या रीडर्स है वो सब जो है ओल्ड सिलेबस के है। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो समझ में आ गई होगी। इस वीडियो को लाइक जरूर करिए, शेयर जरूर करिए, दुआओं में जरूर याद रखिए। स्पेशली नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूं, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़।